ये 3 बजे खाली अंदर रजवा ये 3 अंदर का 3 देतो हे ये बरे 3 आहे आता कच्चा वो 3 आहे का होई आइने चला माल चला ये यो मो सेवा ये बडा है तो लगे 3 कोण सेवा किधर देवी वो 3 रक्षा करो बोलो ये बोलो जी बोलो 1000 रुपये 1100 रुपये 1200 रुपये 1300 रुपये 1400 रुपये 1500 रुपये 1600 रुपये 1700 रुपये 1800 रुपये बड़ा माल है 1900 रुपये 1900 रुपये 1900 रुपये 1900 रुपये ये तो बनी मोमो 1900 रुपये 1900 वाजा 1900 रुपये नॅशनल बोला तर माग बोला म्हणजे माग बोला तर तुम्ही पेपर नाही होतो पाच एकले खाली हात और याला पाच रेट कमी होता 700 रुपये कमी आहेत आणि 700 द्या क्वालिटी चालीस करे आणि 700 खाली 700 खाली 700 ये तो हे क्या करो 15 डजन है 15 डजन और यार आप ओ जरा चिकोरे बोलो जी बोलो क्या करो बोलो पड़ बोलो नहीं पूरे छे पूरे 15 डजन हां जल्दी हां 15 डजन पूरे नहीं वो एक ही चला गया भाई वो एक अलग है पूरे एक ही है बोलो क्या करो 15 डजन के देखो हां बोलो बाहर 15 डजन ये अविनाश ओ शांता भाई ये अलग है बोलो नहीं एक ही है तो एक ही है ये पड़े बोलो क्या करो बोलो 200 रुपये बोलो 200 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये ये पड़े ये पड़े बोलो 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये फटफट खोल कल खोलता है देगा वो देख रहा हूँ सैंपल बाप ये टोटल 16 है जी बोलो 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 बोलो 350 रुपये हाँ इधर 350 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 रुपये 400 लड़का बंदो 300 3 लड़का भाई विकेट पड़ा है बोलो
फल खाली फल बोलायला बोलो 200 रुपये पूरे एक ही चेंज है एक ही बारी निकले आपा या है लोग मोटा है तो कुछ भी देखो बोलो 200 रुपये 250 रुपये 250 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये नोड़ा 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 रुपये 300 जाना पड़ेगा ये 10 है क्या 2 4 6 7 8 9 9 आए का सिंगल यस नंबर बारीक है बारीक है 50 60 70 80 90 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये एक छोटा है देखो 100 रुपये 100 रुपये 100 रुपये जो BMW 5 है 2 ये 2 अलग अलग ये 4 दोनों ने टोप्या पहनी मार और तीन ही विनीत पहने तुम्हारे 100 रुपये तीनों ने टोप्या पहने 125 ये मां खाली 125 खाली 125 बोलिए बोलो आइए बात बोलो 200 250 फारूक खाली 250 5 है खाली 250 खाली 250 300 350 350 350 जल्दी 350 रुपये 550 600 600 650 650 650 650 सामने आना ले बोलो 500 रुपये कैरेट 600 बोले भी 600 एक खरीदा करे 3 रुपये क्या बोले 700 800 200 बोले बोला ये बोला 200 क्या पकड़ 200 राजू लोरा बोलने इसके अंदर ये सीधा मारे ये सीधा करे पूरे पूरे से क्या?